कट कट की मेरा नाम गुरुनंदन कुमार है। हम श्रीपुर से आए हैं, पूर्णिया जिला। और पहले ये गर्दन ऐसे नहीं घूमता था, नहीं ऐसे हो रहा था। यहाँ पे आए सतीश जी के पास भागलपुर। तो यहाँ पे 2 दिन थेरेपी लिए, बहुत आराम है और बहुत जगह दवाई कराए लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। यहाँ पे 2 दिन से आ रहे हैं तो बहुत हमको इधर उधर गला हो रहा है, नहीं तो नहीं सोने में भी दिक्कत होता है।